نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آية 158. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كه ديجي يا أيها الناس، اے لوگو، إني بيشك میں رسول الله، رسول ہوں اللہ کا، إليكم طرف تمہارے، جميعا سب کے، الذي وہی ہے، له جس کے لیے ملک السماوات والأرض، بادشاہت ہے آسمانوں کی اور زمین کی، لا نہیں الہ کوئی الہ برحق، إلا مگر ہوا وہی، يحيي وہ زندہ کرتا ہے، ويميت اور وہ موت دیتا ہے، فآمنوا بس ایمان لاؤ، باللہ اللہ پر، ورسولہ اور اس کے رسول پر، النبی جو نبی، الامی امی ہے، الذی وہ جو، یؤمن ایمان رکھتا ہے، باللہ اللہ پر، وکلماتہ اور اس کے کلمات پر، واتبعوہ اور اتباع کرو اس کا، لعلکم تاکہ تم تہتدون تم ہدایت پا جاؤ. اب پچھلی آیت میں یہود اور نصارہ کو حکم تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں، اور آپ پر جو نازل ہوا ہے، جو وحی اور قرآن کا نور، اس کی اتباع کریں. تو وہاں پہ تو ان کو انڈائریکٹلی حکم تھا. اب یہاں اس آیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ سب کو بتائیں کہ وہ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے رسول ہیں، اور وہ سب کی تمام لوگوں کی طرف بھیجے گئے ہیں. تو اس لیے یہاں پہ شروع میں دیکھیں آیت میں کیا فرمایا جا رہا ہے، قل کہہ دیجئے، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے. کیا کہہ دیجئے؟ یا ایہا الناس، اے لوگو، یعنی کہ ایہا الناس کہہ کے تمام لوگ، تمام انسانوں کو خطاب کیا جا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے آپ تمام لوگوں کو خطاب کر کے یہ بات کہہ دیجئے. کیا بات کہہ دیجئے؟ انی رسول اللہ علیکم جمیعہ، کہ میں اللہ کا رسول ہوں تم سب کی طرف، تم سب کے سب کی طرف ہو. ٹھیک ہے، تو میں اللہ کی طرف سے بھیجا گیا رسول ہوں اور تم سب کے لیے ہوں. ٹھیک ہے، اور اب آپ دیکھیں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو تمام انسانوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا جا چکا، تو اب آپ کے بعد کوئی اور رسول کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں خاتم النبیین ہیں، اب قیامت تک کے لیے آپ ہی رسول ہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا بہت ضروری ہے. اور ویسے بھی وہ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول ہیں، اگر کوئی ان پر ایمان نہیں لاتا یا ان کے بتائے ہوئے باتوں کی پیروی نہیں کرتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرتا ہے، تو وہ دراصل کس کی نافرمانی کر رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہا ہے نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پیغامات کو ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے پہنچا رہے تھے نا، تو یہ پیغامات تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کس کی نافرمانی ہوئی؟ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہوئی. تو اس لیے ان پر ایمان لانا اور ان کی اتباع کرنا بہت ضروری ہے. اور یہاں ان سے ڈائریکٹلی جو ہے کہلوایا جا رہا ہے کہ آپ کہہ دیجئے تمام لوگوں سے کہ میں جو ہوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا گیا رسول ہوں، تم سب کی طرف ہو. اور کس نے بھیجا ہے مجھے؟ اس کی تعریف آگے ہے، الذی لہ ملک السماوات والارض، وہی ہے جس کے لیے بادشاہت ہے آسمانوں کی اور زمین کی، یعنی کہ وہ الہ برحق ہے، صرف وہی الہ برحق ہے، کیونکہ اسی کے لیے ہے بادشاہت آسمانوں کی اور زمین کی. ساری ملکیتیں، ساری قدرتیں، قوتیں اسی اللہ تعالیٰ کی ہیں، وہی حقیقی معبود ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے. لا الہ الا ہو، نہیں کوئی الہ برحق مگر وہی. اور کیا؟ یحیی و یمیت، وہ زندہ کرتا ہے اور وہ موت دیتا ہے. زندہ، زندگی دینا، موت دینا، سب کیا ہے؟ صرف اور صرف اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. فآمنوا باللہ، بس ایمان لے آؤ اللہ پر، ورسولہ اور اس کے رسول پر. تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ پر ایمان، اور پھر اس کے رسول پر ایمان. کون سا رسول؟ ورسولہ النبی الامی الذی یؤمن باللہ وکلماتہ. کون سا رسول؟ جو کہ النبی الامی، جو نبی امی ہے، یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی امی تھے، اور ان کی یہ خاص صفت تھی، جیسے کہ پچھلی کلاس میں بھی ڈسکس ہوا کہ آپ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، دنیا کی اس طرح کی تعلیم نہیں لی تھی انہوں نے، ٹھیک
है, लेकिन बावजूद उम्मी होने के उन्होंने ऐसा कलाम पेश किया जिसकी कोई और मिसाल है ही नहीं और ना होगी कभी। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मी होना, ये कुरान मजीद की सदाकत पर भी दलील है कि उम्मी होने के बावजूद ऐसा कलाम पेश किया। जी तो ये बात हुई कि नबी उम्मी, उसकी पैरवी करो, उस पर ईमान लेके आओ, आमीन। ठीक है, और वो जो नबी उम्मी हैं वो कैसे नबी हैं कि वो खुद जो है अल्लाह ताला पर ईमान रखता है और उसके कलिमात पर ईमान रखता है। ये जो बात हो रही है ना, अल्लज़ी यूमिनु बिल्लाहि व कलिमातिही, वो जो ईमान रखता है अल्लाह पर और उसके कलिमात पर, वो नबी उम्मी जो खुद भी अल्लाह पर ईमान रखता है और उसके अल्लाह ताला के तमाम कलिमात पर ईमान रखता है वो। और यहाँ कलिमात से क्या मुराद है, यानी कि जो कुछ भी अल्लाह ताला ने फरमाया है, चाहे कुरान मजीद में फरमाया है, इससे पहले जो किताबें नाजिल हुई, इंजील है, तौरात है, जबूर है, या इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो सहीफे हैं, जो कुछ भी जिस भी पैगंबर पर नाजिल हुआ या दिया गया, सभी कलिमात पर ये नबी उम्मी ईमान रखता है। ठीक है, तो तुम भी इस पर ईमान ले आओ। वत्तबिउहु लअल्लकुम तहतदून, और इत्तबा करो उसकी ताकि तुम हिदायत पा जाओ। तो ऐ तमाम लोगों, तुम भी उस पैगंबर की पैरवी करो जो कि खुद अल्लाह और उसके तमाम कलिमात पर ईमान रखता है, उनको मानता है, उनको फॉलो करता है। और तुम भी जब उस नबी उम्मी की पैरवी करोगे तो तुम भी हिदायत पा जाओगे। लअल्लकुम तहतदून, तो हिदायत क्या पता चल रहा है, हिदायत कैसे मिलती है, अल्लाह पर ईमान और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची इत्तबा पैरवी करने से हिदायत हासिल होती है। ठीक है, और इसमें इस तरफ भी इशारा है कि यहूद और नसारा जो अल्लाह पर तो ईमान रखते थे लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाए वो लोग, तो फिर वो क्या कहलाएंगे, हिदायत याफ्ता नहीं कहलाएंगे ना, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस करके भेजा, इसलिए वो भी कुफ्र पर ही हैं। ये बात हमें यहाँ पता चलती है। इसी तरह देखें, जो लोग ईमान का दावा तो करते हैं कि हम ईमान लाते हैं अल्लाह पर और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की पैरवी करते ही नहीं है बल्कि किसी और की तालीमात पर चलते हैं, तो फिर क्या कहेंगे उनको भी, तो वो भी फिर गुमराही के रास्ते पर हैं। इसलिए हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को जानना, सीखना भी बहुत जरूरी है, और उन पर अमल पैरा होना फिर बहुत ही जरूरी है। किस पर? कुरान पर भी और सुन्नत पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आयत देखते हैं, आयत 159। वमिन कौमी मूसा, और मूसा की कौम में से उम्मतुन एक गिरोह था, यहदूना वो रहनुमाई करते, बिलहक ही साथ हक के, व बिही और साथ उसी के, ही आदिलून वो अदल करते। अब पीछे मूसा अलैहि सलाम की कौम के लोगों की खराबियां बयान हुई थी पिछली आयतों में, है ना, लेकिन अब अल्लाह ताला उस कौम के जो अच्छे लोग थे उनकी अच्छाइयां, उनकी तारीफ बयान फरमा रहे हैं। यानी कि पूरी की पूरी कौम जो थी ना, पूरी की पूरी कौम खराब नहीं थी, सारे के सारे एक जैसे नहीं थे, बल्कि उनमें से कुछ अच्छे लोग भी थे, कुछ ऐसे लोग भी थे उनमें से, मूसा अलैहि सलाम की कौम में से एक गिरोह ऐसा भी था जो कि रहनुमाई करते थे साथ हक के, यानी कि जो हक पर कायम थे। ठीक है, और वो उसी के साथ अदल भी करते थे, अदल के फैसले करते थे, हक पर खुद भी रहते थे और जब दूसरों के साथ मामला करते थे तब भी अदल के साथ मामला करते थे। तो ये जो बात हो रही है ना, तो ये लोग मूसा अलैहि सलाम के जमाने में भी थे, और फिर मूसा अलैहि सलाम के जाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल बनकर आने तक भी थे। ये वो लोग थे फिर जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो बाद में जब आप आ गए नबी रसूल बनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये लोग फिर उन पर ईमान ले आए, जैसे कि अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला। ठीक है, और इसकी वजाहत एक और आयत में भी होती है, सूरह आले इमरान 113 में फरमाया, लैसु सवा मिन अहले किताबी उम्मतुन कायमतुन यतलून आयातिल्लाही आना अल्लैली वहुम यस्जुदून। यानी कि वो सब बराबर नहीं, अहले किताब में से एक जमात है जो कायम है हक पर, वो रात की घड़ियों में अल्लाह की आयात की तिलावत करते हैं और वो सजदा करते हैं। तो सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ने तारीफ भी बयान कर दी उनमें से जो अच्छे लोग थे। अगली आयत पे आ जाएं, आयत 160।
وَقَطَّعْنَا هُمْ اور الگ الگ کر دیا ہم نے انہیں اثنتی عشرت اسباطا 12 قبیلوں میں، اُمَمًا جماعتیں بنا کر، وَأَوْحَيْنَا اور وحی کی ہم نے، الی موسیٰ طرف موسیٰ کے، اِذِ اسْتَسْقَاهُ جب پانی مانگا اس سے قومہ اس کی قوم نے، اَنِ اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ کے مار عصا اپنا پتھر پر، فم بچست بس پھوٹ نکلے منہو اس سے اثنت عشرت عینا 12 چشمے، قد تحقیق علم کل ناسم جان لیا ہر گروہ نے مشربہم گھاٹ اپنا، وظللنا اور سایہ کیا ہم نے علیہم ان پر الغمامہ بادلوں کا، وانزلنا اور نازل کیا ہم نے علیہم ان پر المنہ والسلوہ من اور سلوہ، کھلو کھاؤ من طیباتی پاکیزہ چیزوں میں سے، ما رزقناکم جو عطا کی ہم نے تمہیں، وما ظلمونا اور نہیں انہوں نے ظلم کیا ہم پر، ولیکن اور لیکن کانو تھے وہ انفسہم اپنی ہی جانوں پر یظلمون وہ ظلم کرتے. یہ 160 کا ترجمہ، دیکھتے ہیں کیا فرمایا جا رہا ہے. اب اس آیت کا تھوڑا سا پس منظر دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات عطا فرمائی، اور یہ جو ہے سمندر پار کر کے مصر سے نکل کر صحرائے سینا پہنچے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تورات عطا کی، ان کے لیے فلسطین کی سرزمین کو مقرر کیا کہ یہ لوگ جو ہے وہاں جائیں وہاں بسیں. لیکن اس وقت جو ہے فلسطین میں دوسری قوم آباد تھی جنہوں نے وہاں پہ قبضہ کر رکھا تھا. تو جب تک یہ لوگ یہ جو فلسطین میں جو قوم موجود تھی، جب تک یہ بنی اسرائیل اس قوم سے جہاد کر کے اپنی سرزمین واپس نہ لے لیتے، یہ وہاں نہیں بس سکتے تھے. اور وہاں جو قوم تھی وہ امالیکہ نام کی قوم آباد تھی وہاں پر، جو کہ کافی بہادر لوگ تھے. اور تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو جو ہے اس ارض مقدس میں داخل ہو جانے کی خوشخبری سنائی، اور اللہ کی مدد کا بھی وعدہ دیا انہوں نے. لیکن بنی اسرائیل اس پر تیار ہی نہیں ہوئے اور کہنے لگے کہ ہم تو وہاں ہرگز داخل نہیں ہوں گے جب تک کہ وہ قوم وہاں سے نہ ہٹ جائے، اور کہنے لگے کہ آپ جائیں اور آپ کا رب جائیں، آپ جا کر جنگ کریں، ہم تو یہیں بیٹھنے والے ہیں. تو یہ بنی اسرائیل نے اس طرح جواب دیا. اب جب بنی اسرائیل نے جہاد سے انکار کر دیا تو کیا ہوا کہ سزا کے طور پر فلسطین کی زمین جو ہے ان پر حرام کر دی گئی، اور یہ پھر سزا کے طور پر 40 سال تک جو ہے اسی صحرا میں بھٹکتے رہے بھٹکتے رہے. اب اس دوران جب یہ صحرا میں تھے بھٹک رہے تھے، تو یہاں پر کیا ہوا وہ اس آیت میں ہمیں بتایا جا رہا ہے. تو یہاں پہ اس بیابان کوہ سینا کے اس ڈیزرٹ میں، ریگستان میں، تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا کہ بنی اسرائیل کی مردم شماری کرائی، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے حکم پہ کرائی تھی. اور پھر کیا ہوا، پھر ان کو الگ الگ گروہوں میں منظم کر دیا گیا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی یہ ساری چیزیں ہوئیں. تو پھر کیا ہوا کہ جب ان کو پورو کو جو ہے جتنے بھی لوگ تھے، بہت زیادہ لوگ تھے، ملاکوں کی تعداد میں تھے، تو ان کو 12 قبیلے جو ہیں اس میں ڈیوائیڈ کیا گیا، 12 قبیلے بنائے گئے اور ہر قبیلے پر ایک سردار مقرر کر دیا گیا. اس طرح جو ہے نا ان کے 12 نقیب بن گئے. اب دیکھیں نا سبحان اللہ، ڈسپلن کتنا ہے نا، ڈسپلن مینٹین کیا گیا اور ہر نقیب اپنے گروہ کی نگرانی کے لیے رکھ دیا گیا. نقیب کا کیا کام ہوگا، جو لیڈر ہوگا کہ وہ اپنے گروہ کی نگرانی کرے گا، ان کے حالات پر نظر رکھے گا، ان کو تعلیم تربیت دے گا. یعنی کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم احکامات یا جو بھی آئے گا، وہ موسیٰ علیہ السلام ان 12 نقیبوں کو اس کے آگے پہنچائیں گے، اور یہ 12 نقیب پھر ہر نقیب اپنے قبیلے والوں کو آگے پیغام پہنچا دے گا. تو اس طرح ان کی تقسیم کی گئی اور ان سب کو منظم کیا گیا، آرگنائز کیا گیا. اور یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان تھا ان پر، اسی کا اس آیت میں پھر ذکر بھی کیا گیا ہے اور باقی احسانات بھی ہیں، دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو فرمایا وَقَطَّعْنَاهُمُ اثْنَتَيْ عَشْرَةَ أَسْبَاطًا أُمَمًا، اور الگ الگ کر دیا ہم نے انہیں 12 قبیلوں میں جماعتیں بنا کر، اسی بات کا ذکر ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، وَقَطَّعْنَاهُمْ، یہ قَطَّعْنَا قَطَع سے ہے، کسی چیز کو دوسرے سے الگ کر دینا. اور یہ جو اسباتن آیا ہے، اسباتن اسبات سب کی جمع ہے، اس کا کیا معنی ہوتا ہے،
सहूलत के साथ किसी चीज का फैलते चले जाना। और ये अस्बातन जो है, सिप्त जो होता है ना, वो भी इसी से, सिप्त कहते हैं औलाद की औलाद को, पोते नवासे, ये सब अस्बात में ही आ जाते हैं, ठीक है। और ये जो वर्ड आया है उममा, उममन, तो उमम जो होता है उम्मत की जमा होती है, हर वो जमात जिसके माँ बहन कोई दीनी रिश्ता हो या कोई एक अहद में मौजूद हो वो लोग, या किसी एक इलाके में एक साथ मौजूद हो, ठीक है। तो उम्मत बड़े ग्रोह को कहा जाता है। तो यहाँ पे यही बात फरमाई जा रही है कि और अलग अलग कर दिया हमने उन्हें 12 कबीलों में, अल्लाह ताला ने उनको 12 कबीलों में बड़ी बड़ी जमातों की शक्ल में तकसीम कर दिया, ठीक है। और ये काम मूसा अलैहिस्सलाम से करवाया उनको हुक्म देकर। फिर क्या हुआ, वह औहैना इला मूसा, और वही की हमने मूसा की तरफ अलैहिस्सलाम। कब वही की, जब उसकी कौम ने उससे पानी मांगा, इज़िस्तस्क़ाहु कौमुहु, यानी कि जब मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने मूसा अलैहिस्सलाम से पानी का मुतालबा किया कि पानी चाहिए पीने के लिए भी और बाकी कामों के लिए भी और मवेशी वगैरह को पिलाने के लिए भी, तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ अल्लाह ताला ने वही की। कौन सी वही की, क्या वही की, अनिद्रिब बिअसाकल हजर, कि मारो अपना असा पत्थर पर, यानी कि वहां जो सहरा में जो भी पत्थर होगा वहां पर अपना असा मारो, ये हुक्म दिया गया ताकि पानी का इंतजाम हो। अब जब उन्होंने उस पर पत्थर पर जो है अपना असा मारा, क्या हुआ, फम बजसत मिन हुस्नत अशरत आईना, बस फूट निकले उससे 12 चश्मे। फम बजसत, तो फम बजसत क्या क्या मतलब होता है, यानी कि तंग मकाम से पानी का निकलने को कहते हैं इम्बजसत। और आप सूरह बकरा में अगर आपको याद हो, वहां फन इम्बजसत का वर्ड नहीं आया है, वहां फन फजरत आया है ना, फन फजरत मिन हुस्नता अशरा आईना आया है। तो फन फजरत और फम बजसत, इसमें क्या फर्क हो गया, ये इम्बजसत का मतलब तो मैंने बताया तंग मकाम से पानी का निकलना, और फन फजरत का क्या मतलब होता है, खुली चीज से निकलने के मायने में आता है। यानी कि अब इसमें कैसे हम इसको एक्सप्लेन करेंगे, यानी कि मतलब ये है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर पर असा मारा तो इब्तदा में क्या हुआ, शुरू शुरू में तो पानी हल्के हल्के निकला, यानी कि जो मीनिंग आ रहा है ना तंग मकाम से पानी का निकलना फम बजसत, तो शुरू में तो हल्के हल्के पानी निकला क्योंकि एकदम से बहुत सारा निकल आता तो कैसे कंट्रोल करते ना उस पर, एकदम ही बहुत ज्यादा नहीं निकला। और फिर बाद में फिर खूब खूब पानी निकला जब उनको मैनेज करना आ गया, ठीक है। तो ये बात हो रही है यहाँ पे कि जब उन्होंने उनको हुक्म दिया गया तो क्या हुआ, उससे 12 चश्मे फूट निकले, 12 चश्मे निकले थे। और फिर कद अलिमा कुल्लु उनासिम मशरबहुम, तहकीक जान लिया हर गिरोह ने घाट अपना, यानी कि हर जमात ने, हर खानदान ने अपने पानी पीने की जगह और वक्त को जान लिया, जगह और वक्त दोनों जान ली, क्योंकि बड़ी बड़े तादाद में लोग थे ना, 12 कबीले थे, बहुत ज्यादा लोग थे, और खुद एक एक कबीले में भी बहुत ज्यादा लोग मौजूद थे। तो इस तरह से 12 चश्मे निकाल कर और उनका वक्त और चश्मा मुकर्रर करके, तो ये भी एक जो है ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई ताकि एक दूसरे से लड़ाई झगड़ा ना करें, एक ही चश्मे पे पता चला है बहुत ज्यादा भीड़ हो गई और आपस में लड़े झगड़े पड़ रहे हैं पानी के लिए, तो इस तरह से इनको मैनेज किया गया, ठीक है। तो ये भी अल्लाह ताला की नेमत का यहाँ जिक्र हो गया। और क्या इन पर अल्लाह ताला ने एहसान किया, आगे देखें, वज़ल्लल्ना अलैहिमुल ग़मामा, और साया किया हमने उन पर बादलों का। अब सोचे ना, सहरा में है, सहराए सीना में कोई साया नहीं था वहां पे, लेकिन अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को सूरज की धूप और तपिश से बचाने के लिए बादलों का साया किया। गमाम जो है ना, उन बादलों को कहते हैं जो कि सफेद बारीक बादल होते हैं, ठंडे बादलों को भी गमाम कहा जाता है। तो अल्लाह ताला ने इन पर बादलों का साया किया, सोचे ना अल्लाह ताला की नेमत किस तरह हो रही है इन पे। और देखें, वा अनजलना अलैहिमुल मन्ना वस्सलवा, और नाजिल किया हमने उन पर मन और सलवा, ये जो है खाने पीने की चीजें। देखें मन क्या था, मन जो था एक ओस जैसी चीज होती थी जो कि शहद की तरह मीठी होती थी और खुश्क होकर गोंद की तरह हो जाती थी, तो मीठी मीठी चीज भी अल्लाह ताला ने दी मन। और सलवा क्या था, ये परिंदे थे जो कि तीतर की तरह के होते थे, तो परिंदे आते थे और इतने ज्यादा तादाद में आते थे कि सबके लिए काफी हो जाते थे, ये लोग उनको पकड़ते, जिबा करते और वो पकाकर खाते थे इनको। तो मन और सलवा जो है अल्लाह ताला ने उसका इंतजाम किया इनके लिए।
इतने सारे एहसानात, इतनी सारी जो है इनामात इनके लिए, पानी का, साई का, खाने पीने का, और वो भी देखे ना बिना किसी मुशक्कत के, बिना किसी थकावट के इनको मिले जा रहा है, सुभान अल्लाह, है ना। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, खाओ पाकीज़ा चीजों में से जो अता की हमने तुम्हें। अल्लाह ताला ने दिया, और फिर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि इन पाकीज़ा चीजों में से खाओ जो हमने तुमको रिज्क दिया है। तय्यिबात, तय्यिबात यानी कि हलाल और पाकीज़ा लजीज चीजें सब आ जाती हैं तय्यिबात में। अल्लाह ताला ने इन्हें तय्यिबात अता की और उसको खाने के लिए इनको हुक्म दिया। लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने तो नेमतों की ना कदरी की ना शुक्री की, है ना। तो इसलिए अल्लाह ताला आगे क्या फरमा रहे हैं, वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, और नहीं उन्होंने जुल्म किया हम पर, और लेकिन थे वो अपनी ही जानों पर वो जुल्म करते। यानी के और नहीं उन्होंने जुल्म किया हम पर, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, यानी के इन चीजों को की नाशुक्री नाकदरी करके उन्होंने हम पर कोई जुल्म नहीं किया, लेकिन वो अपनी ही जानों पर जुल्म करते थे इन इन चीजों को ठुकरा कर। क्योंकि इन इन लोगों ने क्या कहा था सूरह बकरा में, हम पढ़ चुके हैं ना, कि हमें ये मन्ना और सलवा नहीं चाहिए, हमें तो वो चाहिए जो जमीन उगाती है, जैसे कि ककड़ी है, प्याज है, मसूर है, दाल वगैरह, इन सब की चीज की जो है इन्होंने जो है मुतालबा कर दिया था। तो अल्लाह ताला की जो है नेमतें जो मिली थी उनकी ना शुक्री की ना कदरी की नेमतों की, और जो उनको करने को कहा गया था वो अपने फर्ज अदा नहीं किए, हक अदा नहीं किया इन्होंने, और ऐसा करके ये लोग अपनी ही जानों पर जुल्म करते थे, अल्लाह पर कोई जुल्म नहीं किया इन्होंने। तो इस आयत से हमें बहुत सारी बातें इंपॉर्टेंट पता चल रही हैं, हमारे लिए बहुत सारे सबक हैं इस आयत में अगर हम देखें गौर करें तो। सबसे पहले तो देखें इनको जो है 12 कबीलों में जो है डिवाइड किया गया, बांटा गया, तो इससे हमें डिसिप्लिन का पता चल रहा है, और डिसिप्लिन के लिए तंजीम साजी करना ये अच्छी बात है। बड़े ग्रुप हों तो उनको ऑर्गेनाइज करके उनका लीडर मुकर्रर करना चाहिए, ताकि लोग जो हैं उसके पास अपनी मुश्किलें लेकर जाएं, अपने मामला जो हैं उस लीडर के पास ले जाएं और उससे अपने मामला को सुलझाने की कोशिश करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग फायदा उठा पाए, है ना। लेकिन देखें ये जो तंजीम साजी है अच्छी है, लेकिन तासुब के बिना पर ग्रोबंदी नहीं करनी चाहिए जैसे आजकल लोग करते हैं। फिर देखें हमें हदीस का भी तो हदीस से भी मालूम पड़ता है ना, जिस एक हदीस का मफहूम है कि जब सफर कर रहे हो और सफर में 3 लोग मौजूद हो तो अपने में से किसी एक को अमीर मुकरर कर लेना चाहिए, और इमामत का सबसे ज्यादा हकदार वो है जो उनमें से सबसे ज्यादा कुरान पढ़ा हुआ है। इसीलिए हमें इंतजामी उमूर में अपने में से किसी को बड़ा बना लेना चाहिए, उसकी बात माननी चाहिए, सही बात माननी चाहिए जो सही बात कर रहा हो, ठीक है। तो एक तो ये डिसिप्लिन की बात हो गई, तंजीम साजी की बात हो गई, और क्या पता चल रहा है हमें इस आयत से, दुआ की अहमियत भी पता चल रही है ना, कि कोई भी जरूरत आन पड़े हमें, छोटी हो बड़ी हो, किससे दुआ करनी है हमें, अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, अल्लाह से मांगना चाहिए, वो सुनने वाला है, वो जरूरतें जो है पूरी करने वाला है, कबूल करने वाला है हमारी दुआ को। अब देखे ना मूसा अलैहिस्सलाम से कौम ने पानी का मुतालबा किया, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की, और अल्लाह ताला ने देखे सहरा में किस तरह जो है उनके लिए पानी का इंतजाम कर दिया, सुभान अल्लाह। तो कोई भी जरूरत हो अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, और बारिश की तो स्पेशली देखें, बारिश के लिए दुआ की जाती है ना, जुम्मे के खुतबे में भी दुआ, और फिर सलातुल इस्तस्का भी पढ़ी जाती है पानी के लिए, बारिश के लिए। तो दुआ की अहमियत भी पता चल रही है, और अल्लाह ताला की कमाले कुदरत का भी बयान है इसमें, किस तरह खुश्क पत्थर से जो है 12 चश्मे फूट पड़े अल्लाह ताला के हुक्म से, है ना, और ये मूसा अलैहिस्सलाम को मौजा दिया गया था। फिर जो इम्पोर्टेंट बात यहाँ और भी पता चल रही है वो ये है कि अल्लाह ताला की नेमतें इस्तेमाल करनी चाहिए जो अल्लाह ताला ने दी हैं, और शुक्रगुजारी करनी चाहिए उनकी, ना शुक्री ना कदरापन नहीं करना चाहिए, और अल्लाह ताला की नेमतें पाकर जो है इस तरह के ना हो जाए जैसे ये लोग हुए, और अपने जो फराइज हैं वो पूरे करने चाहिए, और अगर नहीं करता है इंसान तो क्या कर रहा होता है, फिर अपने ऊपर ही जुल्म कर रहा होता है, और ये चीज जो है ना फिर नेमतों के जवाल का सबब भी बन जाती है, ये नाशुक्री जो है, नाकदरी जो है नेमतों की। और आखिरी बात ये पता चल रही थी कि हलाल और तैयब रिज़्क़ का एहतमाम करना चाहिए, हराम से हर हाल में बचना चाहिए हम सब, ठीक है। सुभान अल्लाह, इतनी सारी बातें हमारे लिए इस आयत में। आयत 161,
وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ اور جب کہا گیا ان سے تم رہو ٹھہرو اس بستی میں وَكُلُوا مِنْهَا اور کھاؤ اس میں سے حَيْثُ شِئْتُمْ جہاں سے چاہو تم وَقُولُوا اور کہو حِطَّةٌ بخش دے یا حِطَّةٌ ہی کہہ لیجیے حِطَّةٌ وَادْخُلُوا اور داخل ہو جاؤ البابا دروازے سے سجدن سجدہ کرتے ہوئے نغفر لکم خطایاتکم ہم بخش دیں گے تمہارے لیے خطائیں تمہاری سنزید المحسنین ان قریب ہم زیادہ دیں گے احسان کرنے والوں کو. اس آیت کا یہ ترجمہ دیکھتے ہیں کیا بتایا جا رہا ہے اس آیت میں. ابھی پیچھے ہم نے کیا دیکھا بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کے اتنے سارے احسانات اور انعامات ہیں نا جو نعمتوں سے نوازا کیا, لیکن بنی اسرائیل نے بدلے میں سرکشی دکھائی, نعمتوں کی ناشکری کی, اللہ کی نافرمانی کی. اب اس آیت میں بھی ان کے اخلاقی بگاڑ کا ذکر ہے. اب دیکھیں نا یہ لوگ جو ہے نا 40 سال جو ہے صحرائے سینا میں رہے اور وہاں پہ ابھی جو بات ہوئی ساری نعمتیں ان کو دی گئیں, اور جب موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ فلسطین میں جانے کا حکم ہوا ہے اور وہاں جا کر جہاد کرنے کا, تو ان لوگوں نے پیٹھ دکھا دی, نہیں گئے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. تو اسی طرح 40 سال یہ وہیں اسی صحرا میں بھٹکتے پھرے. اب جب موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام فوت ہو گئے اور ایک دوسری نئی جنریشن بڑی ہو کر آئی, تو اب کیا ہوا, جو یوشا بن نون تھے ان کی قیادت میں پھر فلسطین فتح ہوا. تو اب اس فتح کی شکر گزاری کے طور پر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو حکم دیا کہ وہ جو ہے نا سجدہ ریز ہوتے ہوئے اور گناہوں کی بخشش مانگتے ہوئے اس شہر کے یا مسجد کے دروازے سے اندر داخل ہوں. لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکموں کی پھر نافرمانی کی اور اپنے سرینوں پر گھسٹتے ہوئے حتتن کہنے کی بجائے ہنتتن کہتے ہوئے اندر داخل ہوئے. تو اس پر آتا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے طاعون کی بیماری میں مبتلا کر دیا اور یہ جو ہے نا پھر ہزاروں کی تعداد میں ہلاک ہو گئے. ان کی یہ ہلاکت ان کی ناشکری اور سرکشی کی وجہ سے ہوئی, کیونکہ دیکھیں نا اتنی بڑی نعمت کہ ان کو جو ہے ان کا وطن فلسطین ان کو واپس ملا, لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کا مذاق بنا لیا, اللہ کے کلام کو ہی ان لوگوں نے بدل ڈالا. اسی کا ذکر دیکھیں اس آیت میں ہو رہا, دیکھتے ہیں کیا فرمایا. فرمایا وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ اور جب کہا گیا ان سے تم رہو اس بستی میں اسْكُنُوا, اسْكُنُوا سکون سے ہوتا ہے یعنی حرکت کے بعد ٹھہر جانا, کسی جگہ پر رہائش اختیار کر لینا. تو جب ان سے کہا گیا تم ٹھہرو اس بستی میں رہو اس بستی میں, کون سی بستی کی بات ہو رہی ہے, ابھی جو بتایا بیت المقدس کی, ٹھیک ہے, جیسے کہ سورہ المائدہ میں بھی 21 آیت میں ذکر ہے نا, یا قوم ادخلوا الارض المقدس التي كتب الله لكم, یعنی کہ اے میری قوم اس ارض مقدس میں داخل ہو جاؤ وہ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی. تو بیت المقدس کی بات ہو رہی ہے, یہ بستی اس بستی کی بات ہو رہی ہے کہ اس میں رہو تم, ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ اور کیا فرما رہے ہیں, وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ اور کھاؤ اس میں سے جہاں سے چاہو تم, مطلب رہو بستی میں اور جہاں بھی رہ رہے ہو جس بھی کونے میں رہو وہاں سے جہاں سے چاہو تم کھاؤ. لیکن کیا بتایا ساتھ میں, وَقُولُوا حِطَّةٌ اور کہو حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا اور داخل ہو جاؤ دروازے سے سجدہ کرتے ہوئے. یعنی کہ حِطَّةٌ کہنا, حِطَّةٌ کا مطلب ہوتا ہے بخش دے, یعنی کہ اپنے گناہوں کی بخشش کے کلمات کہتے ہوئے داخل ہونا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ بخش دے, ہمارے گناہ ہم سے گرا دے, اور دروازے سے جب داخل ہو تو سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا. اب یہ دروازہ کہتے ہیں یا تو بستی کے دروازے سے یا مسجد کے دروازے سے, ٹھیک ہے, اس سے سجدہ کرتے ہوئے اندر داخل ہونا, یعنی کہ عاجزی کے ساتھ مطیع ہو کر جھکتے ہوئے داخل ہونا. اور بعض نے اس سجدہ کرتے ہوئے سے مراد لیا ہے کہ سجدہ شکر. تو زبان سے بھی عاجزی حتتن کہنا ہے, بخشش مانگنی ہے, اور اعضا سے بھی عاجزی کا اظہار کرنا ہے, اعضا سے اظہار کرتے ہوئے بستی میں داخل ہونا ہے, تکبر اور فخر کرتے ہوئے داخل نہیں ہونا ہے کہ ہمیں پتہ حاصل ہو گئی تو پتہ چلا تکبر اور فخر کے ساتھ داخل ہو, ٹھیک ہے. تو یہ حکم ان کو دیا گیا تھا. لیکن اور اس میں پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جب تم اس طرح داخل ہو گئے حتتن کہتے ہوئے اور سجدہ ریز ہوتے ہوئے, تو ہم کیا کریں گے, نغفر لکم خطیئاتکم ہم بخش دیں گے تمہارے لیے خطائیں تمہاری. خطیہ کہتے ہیں وہ گناہ جس کا جان بوجھ کر ارتکاب کیا جائے,
तो हम तुम्हारी खताओं को बख्श देंगे, सनजीदुल मुहसिनीन, और अनकरी और नहीं इसमें अनकरीब हम ज्यादा देंगे एहसान करने वालों को। और यानी कि इसमें फरमाया जा रहा है कि हम जो ऐसा करेगा उसको अनकरीब हम ज्यादा देंगे एहसान कर, जो इस तरह जाएगा उसकी एक तो हम खताएं माफ कर देंगे, उसको हम बख्श देंगे, और दूसरी चीज क्या है, और भी ज्यादा देंगे किनको, लेकिन एहसान करने वालों को। एहसान करना, एहसान किसे कहते हैं, इखलास के साथ जो इबादतें की जाती हैं, है ना, तो मोहसिनीन को अल्लाह ताला और ज्यादा देंगे, गुनाहों की बख्शिश तो होगी होगी, मजीद और भी ज्यादा मिलेगा। मोहसिनीन कौन होता है, कैसे बने हम मोहसिन के, हमें भी अल्लाह ताला ज्यादा दे। मोहसिनीन देखें, अल्लाह की इबादत में भी एहसान करें, जो मखलूकात के साथ मामला करना है उसमें भी एहसान करें, किसी का नुकसान ना करें, सबके साथ भलाई भलाई के मामले करें। कोई हमारे साथ अगर बुरा भी कर रहा है ना, तो बदले में उसके साथ हम अच्छाई करें, तभी मोहसिनीन कहलाएंगे, और तभी अल्लाह ताला का ये वादा सनजीदुल मोहसिनीन, अनकरीब हम ज्यादा देंगे एहसान करने वालों को। ठीक है, और ये जो बात इसमें आई थी पीछे के आजिजी के साथ दाखिल होना है, अब इसमें देखे ना फतह मक्का पर क्या हुआ था, फतह मक्का पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अपने ऊंट पर सवार थे तो कैसे दाखिल हो रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना झुके हुए थे आजजी और ये शुक्रगुजारी की वजह से कि उनकी जो दाढ़ी मुबारक थी ना उस कजावे को छू रही थी जिस पर वो बैठे हुए थे। तो कोई भी जब नेमत मिले ना, इसमें देखे सबक क्या है हमारे लिए, कि जब भी कोई नेमत मिले, खुशी मिले, तो अल्लाह ताला के सामने झुक जाना चाहिए। अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि आप ससलम को जब कोई खुशी वाली बात पेश आती थी या आपको किसी बात की खुशखबरी सुनाई जाती थी तो आप फौरन अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए सजदे में गिर जाते थे, है ना। और देखे ना अल्लाह ताला के आगे झुकने में ही जो है इंसान की बुलंदी होती है। जैसे कि एक हदीस का एक पार्ट है जिसमें बताया गया ना कि मा तवादा अहदुम लिल्लाही इल्ला रफाहुल्लाह, जो अल्लाह ताला के लिए तवाज़ो इख्तियार करेगा अल्लाह ताला उसके दर्जे बुलंद कर देगा, सुभान अल्लाह। तो इसको जो है छोटी बात ना समझा करें कि इसमें हमारी कोई वो हो रही है, हम हकीर हो रहे हैं, नहीं, आजजी इख्तियार करना ये अल्लाह ताला को पसंद है, इससे दर्जों की बुलंदगी होती है। और जब भी कोई नेमत मिले, कोई कामयाबी मिले, कुछ भी हो, तो क्या करना है, जबान से भी, आजा से भी, अमल से भी आजजी इख्तियार करनी है, आजजी का इजहार भी करना है, शुक्र भी अदा करना है, और साथ में इस्तग़फार भी, हमने देखा इस्तग़फार भी करना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अपने गुनाहों की माफी मांगने पर अल्लाह ताला गुनाह भी माफ करेगा और मजीद रिस्क में भी इजाफा करेगा, नेमतों में भी इजाफा करेगा, और इससे रिलेटेड बहुत सारी आयतें आती हैं इस्तग़फार के फायदों पर। और एक और चीज जो हमें सबक मिला, एहसान करने वाले बने, है ना, एहसान करने वाले, एहसान करने वालों को भी देखे नेमतों में इजाफा होता है ना, अल्लाह ताला इजाफा फरमाते हैं। जो दूसरों की भलाई करेगा ना, अल्लाह ताला उस बंदे की भलाई करेगा, वो हदीस का मफहूम भी आता है ना कि अल्लाह ताला उस बंदे की मदद में होता है जब तक कि वो बंदा अपने भाई की मदद में होता है। तो इसलिए मोहसिनीन में होने की कोशिश करना है मुझे भी, आप सबको भी। और देखिए मोहसिनीन को अल्लाह की मोहब्बत हासिल होती है, जैसे कि एक आयत में आता है ना, वा अहसिनु इन अल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, और एहसान करो बेशक अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। अल्लाह ताला हम सबको मुहसिनीन में करते हैं, आमीन या रब। अगली आयत देख लीजिए, फबद्दल लदीन ज़लमू मिनहुम कौलन गैर लज़ी क़ीला लहुम, बस बदल दिया उन लोगों ने जिन्होंने जुल्म किया उनमें से बात को, गैर अल्लज़ी सिवाय उसके जो क़ीला लहुम कही गई थी उन्हें, फअरसलना तो भेजा हमने अलैहिम उन पर रिजज़म मिनस्समा आज़ाब आसमान से, बिमा कानू यज़लिमून बावजह उसके जो थे वो जुल्म करते। तो बनी इसराइल को जो हुक्म दिया गया था कि हित्तातुन कहते हुए जाना और सजदारेज होते हुए जाना, तो इन्होंने क्या क्या उनका उसका मजाक उड़ाया, और मजाक उड़ाते हुए तोहिन करते हुए कलिमात को ही बदल डाला, हित्तातुन की जगह हिंतातुन कर दिया इन्होंने, हिंतातुन गंदुम को कहते हैं, या दूसरी रिवायत में आता है हब्बतुन फी हिंतातिन कर दिया, या तीसरी एक और बात आती है कि
हब्बतुन फी शारतिन कर दिया इन्होंने, यानी कि गंदुम की बालियों में गल्ला हो। कहा तो था बख्शिश मांगने को ये, लेकिन दुनिया की चीजें मांगने लग गए। अल्लाह ताला के कलीमात को ही बिगाड़ के रख दिया इन लोगों ने। और लेकिन ये सारे के सारों ने ऐसा नहीं किया था ना, इसमें भी देखे क्या बात आ रही है, मिनहुम की बात आ रही है, उनमें से। हाँ, उन लोगों ने जिन्होंने जुल्म किया उनमें से बात को बदल दिया, यानी कि सारों ने नहीं बदला था, उनमें से भी, उनमें से कुछ लोगों ने बदला था। बात ये, तो क्या हुआ फिर? तो अल्लाह ताला ने उन पर आसमानी अजाब भेज दिया। फअरसलना अलैहिम रिज्सम मिनस समाई बिमा कानू यज़लिमून, जिन्होंने ये काम किया था उन पर आसमानी अजाब आ गया। कहते हैं कि इन पर जो है ताऊन की बीमारी आ पड़ी, जिसमें कि ये हलाक हो गए। और ये अल्लाह ताला ने इन पर कोई जुल्म नहीं किया था, बल्कि उनके ये अपने जुल्म की वजह से इनको ये सजा मिली थी, ये जो मिनस समाई, रिज्म मिनस समाई, अजाब आसमान से। ये जो वर्ड आया ना रिज, अजाब, तो यहाँ पे इसका जो मायना लिया गया है वो ताउन लिया गया है, और वो हदीस के मफहूम से हमें मालूम पड़ता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ताउन अल्लाह ताला की तरफ से भेजी आफत या अजाब है, जो बनी इसराइल पर भेजा गया, या उन लोगों पर जो तुमसे पहले थे। तो तुम सुनो कि ताउन किसी पर, किसी सरजमीन में है, तो उसमें जो है उसमें मत जाओ, और वहां के लोगों लोग जो है वो भी बाहर भाग कर ना आए। अताउनो रिजुन, यानी कि ताउन रिज्स है, यानी कि हदीस से पता चल रहा है कि रिज से यहाँ मुराद ताउन है, उन पर ताउन का जो है अजाब आया था। तो इस आयत में हमें क्या पता चला? सबसे पहली बात तो यही कि अल्लाह के कलाम में तब्दीली, इसकी कतई इजाजत नहीं है किसी को भी, बिल्कुल भी किसी भी तरह की तब्दीली नहीं करनी चाहिए, ठीक है, वरना अल्लाह ताला का अजाब ही नाजिल होता है। इसी तरह नाशुक्री से जो है नेमत छिन जाती है। और इससे एक और बात जो पता चल रही है, ये जो बात आई है ना बीमा कानू या जलीमून, बावजह उसके जो थे वो जुल्म करते, यानी कि इंसान पे जो मुसीबत आती है ना, बास वक्त उसके खुद के जुल्म करने की वजह से आती है, उसके अपने हाथों की कमाई की वजह से मुसीबत आती है। इसलिए कोई भी मुसीबत आए, कोई भी मुश्किल आए, तो सबसे पहले अपना मुहासबा करना चाहिए और इस्तगफार करना बहुत जरूरी है, तो बख्शिश मांगते रहना चाहिए इंसान को। चले, वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।